हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ एप्पल की चटनी। ये बहुत टेस्टी भी है और साथ साथ हेल्दी भी बहुत है। तो एक बार आप ज़रूर बनाइएगा, सबको पसंद आएगी। तो मैंने ये 4 एप्पल ले लिए हैं, इनको हमने धो लिया है और अब हम छील लेंगे। तो देखिए ये सारे एप्पल हमने छील लिए हैं और अब हम इनको कद्दूकस कर लेंगे। एक बार आप ट्राई करके देखिएगा, बच्चों को बहुत पसंद आएगी। आप ब्रेड में जैम की तरह लगा के दे सकते हैं। तो देखिए ये मैंने सारे एप्पल कद्दूकस कर लिए हैं और अब हम एप्पल को एक पैन में निकाल लेंगे। तो देखिए ये सारे एप्पल हमने एक पैन में निकाल लिए हैं। मैंने ये आधा किलो एप्पल लिए हैं, उसके लिए मैंने 4 बड़े चम्मच चीनी ली है और थोड़ा सा गुड़ लिया है। गुड़ को हमने चाकू से बारीक बारीक काट लिया है। आप चाहें तो कद्दूकस भी कर सकते हैं। पैन को अभी हम गैस पे नहीं रखेंगे, इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। गुड़ और चीनी देखिए दोनों अच्छे से मिक्स हो गए हैं। इसके बाद हम इसको पैन को गैस पे रखेंगे। तो देखिए ये मिक्स हो गए हैं। अब हमने गैस पे पैन रख दिया है। अब इसको हम मीडियम आंच पे ही पकाएंगे और बराबर इस तरह से चलाते रहेंगे। हमें इसको ज़्यादा नहीं पकाना है, बस मीडियम आंच में 3 से 4 मिनट के लिए पकाना है। तो देखिए चटनी हमारी इस तरह से हो गई है। 1-2 मिनट और हम पकाएंगे। इसके बाद हम कुछ मसाले ऐड करेंगे। गैस को हमें हाई बिल्कुल भी नहीं रखना है, मीडियम पे ही पकाना है, तभी हमारी चटनी अच्छे से बनकर तैयार होगी। थोड़ा सा मैंने हल्दी पाउडर लिया है और थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर लिया है। थोड़ी सी काली मिर्च ली है और थोड़ा सा चाट मसाला लिया है और एक मैंने ये नींबू का रस लिया है। इससे हमारी चटनी खट्टी मीठी बनकर तैयार होगी। अब हम इन सबको अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये देखिए सारे मसाले अच्छे से मिक्स हो गए हैं। हमें इसको 1 से 2 मिनट और पकाना है और हमारी चटनी बनकर तैयार हो जाएगी। तो देखिए ये 1 से 2 मिनट हो गए हैं। इनको हम इस तरह से चला के छोड़ देंगे और अब हमने गैस बंद कर दी है। तो देखिए चटनी हमारी बनकर तैयार हो गई है। देखिए देखने में कितनी अच्छी लग रही है। ये जितनी देखने में अच्छी लग रही है उससे कहीं ज़्यादा इसका टेस्ट अच्छा है और हेल्दी तो है ही, आपको पता ही है। तो गैस मैंने बंद कर दी है। अब हम इसको एक बर्तन में निकाल लेंगे। तो देखिए सारी चटनी हमने एक बर्तन में निकाल ली है। जब हमारी चटनी अच्छे से ठंडी हो जाएगी, इसके बाद हम एयर टाइट डिब्बे में इसको भर के रख लेंगे। इसके बाद देखिए आप ब्रेड पे इस तरह से लगा के बच्चों को दे सकते हैं, बहुत टेस्टी लगते हैं ये। आज की रेसिपी आपको कैसी लगी? अच्छी लगी हो तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ओके, बाय बाय।